तुम्हें रणभूमि में केवल योद्धा खड़े दिख रहे थे, पर मुझे उन सबके शरीरों पर कफन पड़े दिख रहे थे। सब समाप्त है। प्रथम निवाला। चिता की राख ठंडी न हुई थी, पिता पांडु का आदेश था, मेरा मस्तिष्क ग्रहण कर पुत्र, यदि चाहिए तुझे ज्ञान संदेश था। भ्राताओं को घृणा हुई पर मैंने पिता का मांस चखा, उस एक निवाले में मैंने ब्रह्मांड का इतिहास रखा। कंठ से नीचे उतरते ही मेरी आंखों में काल उतरा, भूत और भविष्य का भेद मेरे भीतर आकर बिखरा। मैं बालक नहीं रहा, मैं समय का वृद्ध हो गया, ज्ञान की इस अग्नि में मेरा बचपन दग्ध हो गया। जिसकी नजरों में कल था पर वाणी पर जड़ा ताला, उसने मौन रह कर पिया सत्य का विष प्याला। वाणी पर प्रतिबंध मैं चीखना चाहता था, युधिष्ठिर मत खेलो ये खेल, पर वासुदेव कृष्ण ने मेरी वाणी पर लगा दिया केल। गोविंद बोले सहदेव, यदि तुमने भविष्य का भेद खोला तो उसी क्षण फट जाएगा तेरे मस्तक का शोला। क्या लाभ इस दृष्टि का जो अपनों को बचा ना पाए, मैं वो पिता था जो पुत्र की मृत्यु का दृश्य जन्म से पहले पाए। हर उत्सव में मैंने मातम का शोर सुना, अपनी ही विवशता का मैंने कफन बुना। विवश स्वयं की कब्र। शत्रु दुर्योधन आया पूछने युद्ध का शुभ क्षण, जानता था मैं कि वो है मेरे कुल का भक्षण, पर मैं ज्योतिषी था, सत्य से कैसे मुख मोड़ता, शत्रु को भी सही राह दिखाना ये नियम कैसे तोड़ता। मैंने ही उसे बताया अमावस्या को बाण उठाना, अपनी विजय के लिए मेरे वंश को मिटाना। सोचो उस छाती का बोझ जिसने हत्यारे को शस्त्र दिया, अपने ही हाथों से मैंने अपने विनाश को वस्त्र दिया। सत्यवादी जिसकी नजरों में कल था पर वाणी पर जड़ा ताला, उसने मौन रहकर पिया सत्य का विष प्याला। चल कौन सब लड़े बाहुबल से, पर मेरा युद्ध बुद्धि का था, शकुनी के 500 दशक के विरुद्ध मेरा वार शुद्धि का था। वो कपट का वृक्ष था जिसकी जड़ें गहरी थी, पर मेरी कुल्हाड़ी की धार उस पर पैनी थी। उसने 5 से फेंके थे, मैंने तर्क का प्रहार किया, गांधार राज की कुटिलता का रणभूमि में संहार किया। भीम ने दुर्योधन को तोड़ा, अर्जुन ने कर्ण को मारा, पर महाभारत की जड़ काटने वाला मैं था सारा। हिसाब पूर्ण। यद्भाव्यं तद्भक्त्या नान्यथा भवति ध्रुवम्, मौनं सम्मति लक्षणं नहीं मौन मृत्यु लक्षणं। विजय का शून्य। युद्ध समाप्त हुआ, मुकुट मेरे सिर पर आया, पर मेरी आंखों से वो लाल रक्त न हट पाया। जो जीत कर भी हार गया, मैं वो अभागा खिलाड़ी हूँ, अपने ही घर की राख का मैं सबसे बड़ा नारी हूँ। ईश्वर से कभी भविष्य मत मांगना, ये सबसे बड़ा पाप है। मैं सहदेव हूँ और मेरा पूरा जीवन ही एक श्राप है। शून्य।